ये एक ऐसी चिड़िया है जिसे छूने के बाद लोगों को मौत दिखाई देती है। दरअसल ये है हुडेड पिटोही, जो कि नाश्ते में सांप से भी जहरीले इस बीटल को खाती है, जिस कारण कीड़े में मौजूद बेट्राकोटॉक्सिन नामक जहर चिड़िया की पूरी बॉडी में फैल जाता है और फिर चिड़िया की चोंच, पंख, गोश्त सबको जहर से लबालब भर देता है। हालांकि इससे चिड़िया को कुछ नहीं होता, लेकिन जब कोई इस चिड़िया की उंगली करता है तो कुछ ही पलों में जहर के कारण पहले खतरनाक बर्निंग सेंसेशन होती है, फिर शरीर को लकवा मारता है, फिर हार्ट अटैक आता है और लास्ट में मौत।